नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल मिशन विद अनिल गौतम में मैं अनिल गौतम हार्दिक स्वागत करता हूं। और दोस्तों, इसके पहले हमने जो खेल संबंधित ट्रॉफियाँ कब करवा रहे हैं उसमें हमने क्रिकेट कंप्लीट कर लिया है। क्रिकेट हो गया है, हॉकी हो गया है, बैडमिंटन हो गया है, पोलो हो गया है और गोल्फ की ट्रॉफियाँ और कप जितने होते हैं उनको हमने क्या कर लिया है, कवर कर लिया है। तो आज हम लेकर के आए हैं बहुत ही अच्छी शानदार ट्रिक है और वो है फुटबॉल की ट्रॉफियाँ। फुटबॉल की ट्रॉफियाँ, उसमें कौन से कप दिए जाते हैं और कौन सी ट्रॉफी दी जाती है उसके बारे में आज हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो दोस्तों, आप लोग अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो आइए देखते हैं दोस्तों क्या है। बहुत ही अच्छी ट्रिक है और एक या दो बार आप इसको देखेंगे, समझेंगे, रिवाइज करेंगे 2-4 मिनट और ये आपको याद हो जाएगा परमानेंट। इसके बाद कभी भी भूलेंगे नहीं। हाँ, तो देखिए कितनी अच्छी ट्रिक है, बहुत ही अच्छी। फुटबॉल की ट्रॉफियाँ और कप इससे कवर हो जाएंगे। देखिए, हाथी ने रोष में आकर सूंड से डीसीएम और आम के पेड़ को तोड़ा। जो हाथी होता है सभी लोग जानते हैं क्या हो, रोष में आकर के। हाथी ने रोष में आकर सूंड से डीसीएम और आम के पेड़ को तोड़ा। क्या किया हाथी ने? गुस्सा आ गई उसको। रोष में आने का मतलब होता है गुस्से में आना, गुस्सा आ जाना। तो जो हाथी को जो गुस्सा आ गया तो उसने क्या कर दिया, सूंड से अपनी जो उसकी सूंड होती है उसे क्या किया, डीसीएम। डीसीएम को जानते होगे, सामान वगैरह ढोने के काम आती है जो गाड़ी होती है, डीसीएम। डीसीएम और आम के पेड़ को क्या किया, उसने तोड़ दिया। हाथी ने रोष में आकर सूंड से डीसीएम और आम के पेड़ को क्या कर दिया, तोड़ दिया। ठीक है, तो देखिए क्या है। अब देखिए कौन कौन सी किस्म ट्रिक कर पड़ती है। एक इससे हो जाएगी हमारी आई से एक हमारी क्या हो जाएगी, ट्रॉफी हो जाएगी। रो से एक ट्रॉफी हो जाएगी, सा से एक ट्रॉफी हो जाएगी, रा से एक ट्रॉफी हो जाएगी और सू से एक ट्रॉफी हो जाएगी, डा से एक ट्रॉफी हो जाएगी, डीसीएम से एक ट्रॉफी हमारी हो जाएगी। इसके बाद आ से एक ट्रॉफी हो जाएगी और माँ से एक ट्रॉफी हो जाएगी। तो देखिए कितनी ट्रॉफी कवर हो जाएंगी, 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 9 ट्रॉफियों का करेंगे हम, इससे कवर कर लेंगे। देखिए आई से क्या होता है, आई से हाथी का हमने आई ले लिया। आई से हो गया आई एफ ए शील्ड। आई एफ ए क्या हो जाएगी, आई एफ ए शील्ड। इसका आई एफ ए का फुल आई एफ ए का फुल फॉर्म होता है आई एफ ए का फुल फॉर्म होता है इंडियन फुटबॉल एसोसिएशन। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इंडियन फुटबॉल एसोसिएशन। हाँ, तो आई से हो गया आई एफ ए यानी कि इंडियन फुटबॉल एसोसिएशन शील्ड हो गई। रो से हो गया रोवर्स कप, रो से हो गया रोवर्स कप। इसके बाद सा से हो गया संतोष ट्रॉफी, सा हो गया संतोष ट्रॉफी, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रॉफी है ये, संतोष ट्रॉफी। इसके बाद रा से हो गया बीसी राय ट्रॉफी, रा से हो गया बीसी राय ट्रॉफी, बीसी राय ट्रॉफी। सू से हो जाएगा सुब्रतो मुखर्जी कप, सू से हो जाएगा सुब्रतो मुखर्जी कप, सुब्रतो मुखर्जी कप। डा से हो गया डूरंड कप, डूरंड कप। डीसीएम से हो जाएगा दिल्ली क्लॉथ्स मिल, दिल्ली क्लॉथ्स मिल्स ट्रॉफी।
DCM मतलब दिल्ली क्लॉथ मिल्स ट्रॉफी, मतलब दिल्ली क्लॉथ मिल जो होता है उसके तरफ से क्या हो दी जाती है। आज से हो जाएगा सर आशुतोष मुखर्जी कप। इम्पोर्टेंट है भैया, सर आशुतोष मुखर्जी, सर आशुतोष मुखर्जी कप। इसके बाद हमारा माँ से हो जाएगा मर्डेका कप। ये भी भैया इम्पोर्टेंट है, मर्डेका कप। एक बार रिवाज करते हैं। हाथी ने रोष में आकर के सूंड से DCM और आम के पेड़ को तोड़ा। तो आई से हो गया हमारा IFA शील्ड, रो से हो गया रोवर्स कप, सा से हो गया संतोष ट्रॉफी, रा से हो जाएगा BC राय ट्रॉफी, सू से हो जाएगा सुब्रतो मुखर्जी कप, डा से हो जाएगा डूरंड कप, DCM से हो जाएगा दिल्ली क्लॉथ मिल ट्रॉफी, आ से हो जाएगा सर आशुतोष मुखर्जी कप, माँ से हो जाएगा मर्डेका कप। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी? अगर आप ऐसी ही ट्रिक चाहते हैं और भी बहुत सारी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और अपने दोस्तों को भी वीडियो शेयर करें। थैंक यू।